दोस्तों, क्या आप ऐसे पक्षी के बारे में जानते हैं जो कभी पेड़ पर नहीं बैठता? और क्या आप किसी ऐसे गांव के बारे में जानते हैं जहां की औरतें अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक बार नहाती हैं? चलो ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब जानते हैं। सबसे पहले पूरी दुनिया में पक्षियों की कुछ ही ऐसी प्रजाति है जो जहरीली होती है और उनमें से सबसे ज्यादा जहरीली हुई है। अगर वो आपको काट ले तो लकवे के साथ आपका राम नाम सत्य है। नेक्स्ट, पूरी दुनिया में तितली नाम का ये पक्षी जो चलता है, उड़ता है और पोटी करता है, लेकिन पेड़ पर कभी नहीं बैठता। नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका की हिम्बा जनजाति की महिलाएं जो अपने जीवन काल में सिर्फ एक बार नहाती हैं। अफ्रीका में कई हजारों साल पुरानी रीति रिवाज का पालन करते हुए हिम्बा नाम की ये जनजाति पूरी दुनिया में मशहूर है।